अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीके एजुकेशन विद सागर और मैं हूं समीर सागर। आखिरकार वो दिन आ गया जिस दिन का सबको इंतज़ार था, जिस घड़ी का सबको इंतज़ार था। ख़ास करके उन कैंडिडेट्स को इंतज़ार था जिसकी मार्क्स जो है वो 30 से ऊपर है। उनको लगता है कि 3 से ऊपर है, क्योंकि एमएस वालों ने कोई भी जो है वो मेरिट लिस्ट या जो है की उन्होंने इशू नहीं की है। तो फाइनली उन्होंने जो है वो 26 तारीख यानी कि 26 अक्टूबर का उन्होंने अपनी वेबसाइट पर जो है वो बताया था कि 26 अक्टूबर को जो है इंटरव्यूज़ लेना स्टार्ट हो जाएंगे। आज जो है 25 अक्टूबर है, यानी कि 25 अक्टूबर रात के जो है वो 9 बज रहे हैं, यानी कि 26 अक्टूबर की रात है। तो चलिए देखते हैं मेस की वेबसाइट पे कि उन्होंने अभी लेटेस्ट जो है वो कौन सी अपडेट जो है हमें दी है। तो मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आप चाहते हैं कि आप मेरे नए नए वीडियो रोज़ देखें तो बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें। तो आगे वीडियो को देखते हैं, चलिए। तो ये मैं इसकी वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट। इसको मैं जो है वो जो है रीलोड कर लेता हूँ। रीलोड करने के बाद भी आपने यहाँ देखा कि कोई भी अभी तक जो है मेस वालों ने लेटेस्ट अपडेट नहीं दी है। अब ये जो रेड जो है बॉक्स में मेस वालों ने लिखा है तो वो कह रहे हैं कि स्क्रीनिंग टेस्ट बीपीएस 6 to 4 एंड स्टोरमैन आर ओवर। यानी कि जो स्क्रीनिंग टेस्ट है वो बीपीएस 6 से 14 तक और उसके साथ स्टोरमैन की जो टेस्ट है वो अभी ख़त्म हो चुकी है। इंटरव्यूज़ बीपीएस 1 to 14 विल कंसर्न फ्राम 26 टेंटेटिवली। यानी कि ये बोल रहे हैं कि इंटरव्यूज़ जो है वो लिए जाएंगे 26 अक्टूबर से बीपीएस 1 से जो है वो 14 तक। लेकिन ये जो आप देख रहे हैं, ये मेरा कर्सर आप देख रहे हैं, ये जो वर्ड है टेंटेटिवली, इसका जो मतलब है, इसका मतलब है कि नॉट डिफाइंड येट। यानी कि इसका मतलब है कि अभी तक जो है कंफर्म नहीं हुआ। और आगे लिखा हुआ है कीप ऑन चेकिंग दी वेबसाइट फॉर फर्दर अपडेट्स। तो मैं आपको बता दूं कि इस जो वर्ड टेंटेटिवली का मतलब है, इसका मतलब है कि हम जो है वो 26 अक्टूबर से इंटरव्यू टेस्ट लेंगे, लेकिन अभी कंफर्म नहीं हुआ, यानी कि नॉट डिफाइन येट इस वर्ड का जो मतलब है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि मेस वाले जो है हो सकता है डेट को एक्सटेंड करें, तो और आप दोस्तों को जो है वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये वर्ड जो है यही बता रहा है कि अभी तक जो है उन्होंने ऑफिशियल और फाइनल डिसीजन जो है नहीं लिया कि कब जो है वो इंटरव्यू पे सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को बुलाएंगे। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि जो कैंडिडेट्स थे वो 2 लाख के करीब थे। इस वजह से मेस वालों को बहुत डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ी है कि वो कैसे जो है वो मेरिट लिस्ट या वो इंटरव्यू लेटर्स जो है सेंड करें। तो ये मेस वालों ने कुछ दिन पहले ये ग्रीन बॉक्स दिया है इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन का। इस पर क्लिक करते हैं। इस पर आप देखेंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो 13 कैंडिडेट्स हैं, यानी कि 13 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिसको हमने डिस्क्वालीफाई कर दिया है क्योंकि उन्होंने चीटिंग की थी या और जो है मोबाइल लेके आए थे एग्जामिनेशन में। तो 13 कैंडिडेट्स ऑलरेडी उन्होंने अनफॉर्चुनेटली डिस्क्वालीफाइड कर दिए हैं, क्योंकि उन्होंने जो है वो चीटिंग वगैरह की थी। तो खैर, तो ये जो उन्होंने अभी लेटेस्ट अपडेट यही दी है इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन वाली। अभी तक उन्होंने कोई लेटर वगैरह अपलोड नहीं किया। तो आई थिंक कि और जो है वो 2-3 दिन या 1 वीक तक लग सकता है कि वो जो है लेटर सेंड करें कैंडिडेट्स को, जो कैंडिडेट्स जो है सक्सेसफुली पास हुए हैं। तो कीप चेकिंग माय यूट्यूब चैनल, कीप चेकिंग दी मेस वेबसाइट एंड जो है अपना ख्याल रखें। इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।